लालू, आज हमारे पास गाड़ी है। हमारे पास रेलगाड़ी है। अरे इतना है कि आज तक हम गिन नहीं पाए। हमारे पास बंगला है। बंगला थोड़ी है, वो तो भूत बंगला है। अकेले घूमते रहिएगा तो भूते ना बंगला हुआ। हमारे पास बैंक बैलेंस है। अरे हमारे पास तो इतना बैंक बैलेंस है कि पूरा भारत का सीबीआई वो सब मेरा बैंक बैलेंस के पीछे पड़ा हुआ बतियाते हैं। लालू, तुम हमारी बेइज्जती कर रहे हो। ये बताइए कि हम आज तक इज्जत किसका किए हैं, हाँ? हम तुम्हारे खिलाफ मानहानि का दावा ठोक देंगे। ठोक लीजिए। इतना केस हुआ, कुछ फर्क नहीं पड़ा। एक बार हो जाएगा तो क्या होगा? लालू, हमारे पास कमल है। अरे आपके पास कमल होगा, ठीक है। रात में बिना लालटेन का देख लीजिएगा, बतियाते हैं। जाइएगा तो गड्ढा में गिर जाइएगा। आज तक हम किसी के सामने घुटने नहीं टेके। अरे टेकेंगे कैसे? अपना होगा तब न टेकेंगे। अमेरिका से लगवा के आए, बतियाते हैं। हाँ लालू, मेरे पास बहुत कुछ है। अरे बहुत कुछ होगा, हम मानते हैं, लेकिन हमारे पास जो है आपके पूरे खानदान में नहीं होगा, समझे ना? तुम्हारे पास क्या है लालू? हमारे पास 1 दर्जन बच्चा है और 1,500 भैंसिया है, बतियाते हैं। हट।